अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम एक नई रेसिपी बना रहे हैं, चिकन मंचूरियन। जिसके लिए इंग्रेडिएंट्स मेरे पास हैं। मैंने ये आधा किलो चिकन ली है, हड्डी वाली। क्या गाजर ली है एक अदद, मैंने इसको लंबा लंबा काट लिया है। एक शिमला मिर्च ली है, जिसको भी मैंने लंबा लंबा काटा है। 3 अदद मैंने टमाटर लिए हैं, जिसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। 2 अदद प्याज लिए, इसको मैंने चॉप कर लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने सोया सॉस लिया है। हाफ टी स्पून मैंने सिरका लिया है। 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। और 3 टेबल स्पून मैंने केचप लिया है। कुटी हुई लाल मिर्चें ली हैं मैंने 1 टेबल स्पून। नमक हस्बे ज़रूरत। काली मिर्चें मैंने ली हैं हाफ टी स्पून। अब हम इसको पकाना शुरू कर रहे हैं। ये मैंने 3 टेबल स्पून जो है वो ऑयल गरम करने के लिए रखा था। अब इसमें मैं ये जो 2 प्याज थी चॉप हुई हुई वो शामिल करके मैं इसको सुनहरा होने तक पकाऊंगी, ताकि इसका कलर जो है वो पिंक पिंक सा हो जाए। कलर बिल्कुल जो है इसका पिंक पिंक हो जाएगा, फिर हम इसमें चिकन शामिल करेंगे। जब प्याज बिल्कुल पिंक पिंक सी हो जाएगी तब देखें इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है, पिंक पिंक सी हो गई है। अब मैं इसमें जो है वो चिकन ऐड करूँगी। चिकन ऐड करके इसको मिक्स करूँगी। और अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करूँगी और अच्छे से इसे पकाऊंगी, ताकि चिकन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। चिकन का पानी खुश्क हो जाएगा, तब तक पकाना है हमें इसे। और आंच आप दरमियानी आंच पे रखिएगा। ये देखें चिकन का जो है वो कलर बदल गया है, अदरक लहसुन से अच्छी तरीके से फ्राई हो गई है। अब मैं इसके अंदर जो है वो टमाटर ऐड करूँगी। 3 अदर टमाटर मैंने लिए थे वो डालूँगी इसके अंदर। इसके अंदर मैं मसाले डालना शुरू करूँगी। कुटी हुई लाल मिर्चें, नमक और काली मिर्चें ये ऐड करके मैं इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी। जब तक टमाटर जो है वो गल ना जाएं तब तक हम इसे बनाएंगे, ताकि टमाटरों का पानी अच्छे से खुश्क हो जाए। बिल्कुल टमाटर जो है वो गल जाए। और इसको मैं 5 मिनट के लिए ढक दूँगी। मैंने सारे मसाले ऐड करके अब मैं इसको 5 मिनट के लिए कवर करूँगी, ताकि टमाटर जो है वो नरम पड़ जाएं। और ये देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट होने शुरू हो गए हैं। अब इसके अंदर मैं सोया सॉस और सिरका शामिल करूँगी। टमाटरों का पानी खुश्क होने तक मैं इसे पकाऊंगी, ताकि टमाटरों का पानी अच्छे से खुश्क हो जाए। देखिए ये टमाटर बिल्कुल जो है वो घुल चुके हैं। पानी इसका थोड़ा सा हम खुश्क बस होना है। इसमें हम केचप ऐड करेंगे। अब मैं इसके अंदर जो है वो केचप ऐड कर रही हूँ। केचप मिला के हमें थोड़ी सी देर पकाना है, ज़्यादा देर कुक नहीं करना है। केचप कि थोड़ी सी ग्रेवी इसकी जो है वो गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाए। देखिए ये थिकनेस इसमें आ गई है। अब मैं इसके अंदर वेजिटेबल्स ऐड करूँगी जो मैंने काट के रखी थी। और वेजिटेबल्स को हमें ज़्यादा देर कुक नहीं करना है, बस डाल के 5 मिनट पकाना है। 5 मिनट बाद चूल्हा बंद कर देंगे। ये देखिए ये मैं वेजिटेबल्स हैं, ये इसमें ऐड कर रही हूँ गाजर और शिमला मिर्च। ज़्यादा देर कुक नहीं करना है, 5 मिनट सिर्फ पकाना है। 5 मिनट बाद चूल्हा बंद कर देना है। ये देखिए ये हो गई है। अब मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ। देखिए मैंने डिश आउट कर लिया है। मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।